Hello and welcome to E-Classroom of English. It's Harpreet Kaur again to welcome you in the English literature part today. Yes, today's chapter is The Parrot Who Wouldn't Talk. So let's get started and read the story about a parrot who refused to talk, and also we will see what happened and what was the twist in this tale, in this story. यस एक ऐसे पैरट की कहानी है जो बिल्कुल बोलना चाहता ही नहीं था. ही ऑलवेज रिफ्यूज कि मैं नहीं बोलूँगा. एंड समथिंग हैपेंड एंड एट लास्ट व्हाट वाज द ट्विस्ट. सो लेट्स गेट स्टार्टेड and read the story. You are no beauty, can't talk, can't sing, can't dance. With these words, Aunt Ruby would taunt the unfortunate parakeet, who glared modestly at everyone from his ornamental cage at one end of the long veranda of Granny's bungalow in North India. So here the narrator is saying that Aunt Ruby said to someone, who was that someone? That parakeet. What is parakeet? It's a small parrot. आंट रूबी जो थी वो अपने पैराकीट से यानी कि स्मॉल जो पैरट था उससे कहती है, वो पिंजरे में बंद था, दैट यू कैन नॉट टॉक, यू कैन नॉट डांस, यू कैन नॉट सिंग, यू आर नो ब्यूटी, आप बिल्कुल सुंदर नहीं हो, आप कुछ भी नहीं कर सकते हो, ही एंड सो ऑन. एंड किससे कह रही थी? टू अ पैराकेट. येस, हु वॉज ग्लेयरिंग, हु वॉज जस्ट, मतलब घूरना जिसे कहते हैं ना. He was just watching at it. And what is morosely? Morosely means sadly. He was just looking very sadly to everyone from that cage. Cage मतलब पिंजरा, and ornamental means decorative. The cage was very much decorative and it was kept at the end of the veranda. Veranda था बहुत लंबा सा granny के house का, granny के bungalow का, and that bungalow was in North India. सो होप इट इज़ क्लियर दैट नरेटर इज़ टेलिंग अस अ स्टोरी. एक स्टोरी बता रहा है एक पैराकीट के बारे में जो पिंजरे में बंद है, बहुत सुंदर से पिंजरे में. एक घर के बहुत बड़ा बंगलो है, एंड इन द कॉर्नर ऑफ दैट बंगलो दैट केज इज केप्ट. ओके, इन द नेक्स्ट पैराग्राफ, in those distant days, almost everyone, Indian or European, kept a pet parrot or parakeet or lovebirds, as some of the smaller ones were called. Sometimes these birds became great talkers, or rather mimics, and would learn to recite entire mantras, religious chants, or admonitions to the children of the house, such as Padho beta padho, study child study, or for the benefit of the boys like me, don't be greedy, don't be greedy. पहले की बात है, बहुत पुरानी बात है, नरेटर ने हमें बताया दैट ऑलमोस्ट सभी लोग, वेदर दे आर इंडियन और यूरोपियन, वो पैट्स रखा करते थे, पैट बर्ड्स लाइक पैरट्स, या छोटे छोटे पैराकीट्स रखते थे, लव बर्ड्स रखते थे. दे हैव अ हैबिट, उनको शौक भी हुआ करता था. एंड दीज बर्ड्स वर ग्रेट टॉकर्स. टॉकर्स मीन्स दे कैन टॉक, जैसे हम इंसान बात करते हैं, दे यूज टू टॉक लाइक देम एस ओनली. एंड दे वर मिमिक्स. व्हाट आर मिमिक्स? जो हमें कॉपी करते हैं, वेर वट एवर विल से they will just copy as it is. They used to recite mantras also. अगर घर में कोई मंत्र का जाप रोज़ करता है तो they used to learn that religious chants. उन मंत्र को वो याद कर लेते थे. एंड ऑल्सो द एब्डोमिनेशंस, जब बच्चों को कुछ बातें ऐसी हैं जो रोज़ बोली जाती है, लाइक पढ़ो बेटा पढ़ो, स्टडी चल स्टडी, और फॉर सम चिल्ड्रन वी हैव टू स्पीक सम वर्ड्स लाइक डोंट बी ग्रीडी, डोंट बी ग्रीडी, लालच मत करो, दैट इज़ बैड थिंग, और स्पीक द ट्रूथ. ऐसी कई चीज़ें हैं, आपके भी मदर्स पेरेंट्स आपसे बोलते हैं. सो दीज थिंग्स दे आर लिसन एवरी डे बाय द वर्ड्स, एंड वो लर्न कर लेते हैं इस चीज़ को. दे यूज टू कॉपी दीज थिंग्स एंड डू द मिमिक्री ऑल्सो. These expressions were, of course, picked up by the parrot over a period of time after many repetitions by some member of the household who had taken on the task of teaching the bird to talk. और ये सारे एक्सप्रेशंस ऐसे हैं, दे वर गिवन डेली. ये ऐसी बातें हैं लाइक पढ़ो बेटा पढ़ो, डोंट टॉक, या डोंट बी ग्रीडी, या कुछ मंत्र का जाप, एंड सो ऑन. कुछ पार्ट ऐसे होते हैं जो हम डेली करते हैं. सो द पैरट यूज टू लिसन दीज थिंग्स डेली, एंड वो इस चीज़ को हमेशा लर्न कर लेते हैं रिपीटिशन को सुनने के बाद. बट अब पैरट रिफ्यूज टू टॉक. बट नरेश बड़े टेंशन में थे. वाई? बिकॉज उनका जो पैरट था, इट रिफ्यूज टू टॉक, वो बात करने के लिए बिल्कुल मना करता था. मना मीन्स डायरेक्टली नहीं, बट वो बात ही नहीं करता था. ही हैड बीन बॉट बाय आंट रूबी फ्रॉम अ बर्ड कैचर हु would visit all the houses on our road, selling caged birds ranging from colorful budgerigars to chirpy little munias, or even common sparrows that had been dabbed with paint and passed off as of some exotic species. So ये जो बर्ड था हमारा, नरेटर ने बताया, it was bought by Aunt Ruby
और आंट रूबी ने इसे खरीदा था किनसे? एक बर्ड कैचर से। बर्ड कैचर कौन होते हैं? जो बर्ड्स को पकड़कर पिंजरे में बंद कर देते हैं, ठीक है। एंड ही यूज टू कैच द बर्ड्स, और उसको बेचता था केज में डालकर। केज पिंजरा। सो बहुत सारे वेराइटीज़ के बर्ड्स थे उसके पास। कलरफुल बर्ड्स थे, मुनिया सी, स्पैरोज थे, एंड सम बर्ड्स वर डैब विद पेंट। उस पर झूठा पेंट किया हुआ था, एंड उसको क्या बोल के बेच देते थे वो? दैट दे आर द एग्जॉटिक स्पीसीज। एग्जॉटिक मीन्स बहुत अलग, बहुत रेयर स्पीसीज है, बहुत अलग वैरायटी के बर्ड्स है, दिस एंड दैट बोलकर वो झूठ बोलकर लोगों को बेच देते थे। बट नाइदर ग्रानी नॉर ग्रैंडफादर वर कीन ऑन कीपिंग दैट केजेड बर्ड एज पेट्स. But Aunt Ruby threatened to throw a tantrum if she did not get her way, and Aunt Ruby's tantrums were dreadful to behold. सो ग्रैंडपा और ग्रैनी जो थे नरेटर के, वो नहीं चाहते थे दैट दे शुड कीप अ कैप पैट इन द केज। वो पैट नहीं रखना चाहते थे केज में। बट वाई दे हैव परचेस्ड, फिर क्यों खरीदा ग्रैंडपा और ग्रैनी ने? बिकॉज आंट रूबी वॉज वेरी मच एंग्री लेडी। वो बहुत ज़्यादा गुस्से वाली थी, और वो अपने गुस्से से सबको डरा कर उसे खरीद लिया वो बर्ड को। और सभी उसके गुस्से से बहुत डरते थे। दे ऑल वर टेंस और एंग्री, डेट वरीड अबाउट दैट ड्रेडफुल लेडी. Okay, so anyways, she insisted on keeping the parrot and teaching it to talk. So she finally decided that I will purchase that bird, और मैं उसे बोलना सिखाऊंगी. But the bird did not took an instant dislike to my aunt and resisted to all her blandishment. But bird ने क्या किया? Yes, उसे वो लेडी बिल्कुल पसंद नहीं थी, उन्हें मेरी आंट बिल्कुल पसंद नहीं थी. And she did not liked all the false things she used to say. What is blandishment? ब्लैंडिशमेंट्स मीन्स फॉल्स वर्ड. जब हमें किसी को झूठा दिखावा करते हैं ना, दैट आई लव यू, और उसकी झूठी तारीफ़ करते हैं, वो सब चीज़ें बर्ड को पसंद नहीं थी. सो शी डिडंट लाइक दैट लेडी. हु वॉज दैट लेडी? आंट रूबी. Kiss, kiss. Aunt Ruby would coo, putting her face close to the bars of the cage. Now, Aunt Ruby क्या करती थी? She used to make faces of kissing and used to take the face towards the cage. अपना मुंह जो था बिल्कुल केज के पास ले जाती थी, as if she is kissing. She wants to kiss that bird. बट उस बर्ड को बहुत बुरा लगता था. शी वुड मूव बैक अवे. वो क्या करता था? शी यूज टू जस्ट मूव बैक अवे एंड मेक स्मॉल आइज. छोटी छोटी आइज कर लेता था, गुस्सा दिखाता था उसे, बिकॉज शी डिडेंट लाइक दैट आंट रूबी शुड किस्ड इट. उसे ये पसंद नहीं था कि आंट रूबी उसके पास आए और उसे किस करे. एंड वन ओकेशन, यू नो व्हाट हैपेंड? इट लैंग फॉरवर्ड विदाउट वार्निंग एंड नॉक्ड एट द आंट स्पेक्टिकल्स ऑफ हर नोज. एक बार उसने पता है क्या किया? बिकॉज शी डिडंट लाइक आंट रूबी, मेरी आंट उसे पसंद नहीं थी. व्हाट ही डिड, यू नो, it just come forward and just hit at the spectacles near the nose on Aunt Ruby's face. And after that, you know what happened? Aunt Ruby gave her up endearments. Endearments means जितने भी प्यार भरे words वो उसके लिए use करती थी, she just stopped coming near to that bird and became very angry with towards that bird. Hostile means angry. जब भी उसके पास से जाती थी, she used to make faces, अलग अलग मुंह बनाती थी. You can't talk, you can't sing, you can't dance and so on, like nasty comments. मतलब और बुरे बुरे comments देती रहती थी. It took me then 10 years to feed. The parrot had seemed quite happy to receive green chilies and ripe tomatoes from my hands, these delicious being supplemented by a slice of mango. So it was then the mango season. This also gave me an opportunity to consume a couple of mangoes while feeding the parrot. Now what happened? Aunt was angry. So it was my duty to feed the parrot. Feed मतलब खाना खिलाना. So what I used to feed it? Yes, with green chilies. आपको सबको पता है, you know that green chilies and ripe tomatoes are their favorite. So I used to feed it with these things. मैं उन्हें ये खाना देता था. And also along with the mangoes. क्योंकि उस टाइम mango का season था. So I also used to give the parrot mangoes, and I also got opportunity to get some mangoes along with it. मुझे भी opportunity मिल जाती थी mango खाने की. One afternoon what happened? While everyone was indoors enjoying a siesta. Siesta means सब अंदर afternoon की नींद ले रहे थे. A small nap. Nap means झपकी. दोपहर में हम थोड़ी देर सोते हैं. That is called as siesta. So I gave the parrot its lunch. मैंने lunch खिलाया parrot को. And what I did? Then deliberately I left the cage door open. मैंने जानबूझकर उसके जो पिंजरे का गेट था उसे खुला छोड़ दिया. Seconds later, the bird was winging its way to the freedom of mango orchard. At the same time, grandfather came to the veranda and remarked, "I see your aunt's parrot has escaped."
तो जैसे ही मैंने पिंजरे का दरवाज़ा खुला छोड़ दिया, व्हाट हैपेंड, कुछ ही सेकेंड्स में आई फाउंड दैट द बर्ड फ्लू अवे। कहाँ उड़ गया था? मैंगो ऑर्चार्ड, ऑर्चार्ड मीन्स गार्डन में। और उसी समय में 2 मिनट बाद ही व्हाट हैपेंड, ग्रैंडफा आए बरांडा में, वहाँ पर उन्होंने देखा बरांडा में दैट पैरट हैज़ एस्केप, जो पैरट था वो उड़ गया है। और उन्होंने मुझे बताया कि आपके आंट का पैरट उड़ गया है। द डोर वॉज क्वाइट लूज, आई सेड विद अ श्रग, वेल आई डोंट सपोज वी विल सी इट अगेन। और मैंने क्या कहा? मैंने मीन्स द नरेटर सेड येस, हाँ शायद दरवाज़ा उसका लूज़ हो रहा था, मे बी उसने झूठ कहा दैट वो दरवाज़ा लूज था। एंड वी ऑल नो गर्ल्स ना, दैट द डोर वॉज डेलिबरेटली लेफ्ट ओपन, जानबूझ के उसने खुला छोड़ा था। वेल आई डोंट सपोज विल सी इट अगेन, मुझे लगता है हम उसे दोबारा नहीं देख पाएंगे। Aunt Ruby was upset at first and threatened to buy another bird. पहले तो उन्हें बहुत गुस्सा आया, बहुत अपसेट भी हुई, और उन्हें गुस्से में सबसे कह दिया कि मुझे एक दूसरा बर्ड चाहिए। वी पुट हर ऑफ बाय प्रोमिसिंग टू बाय हर अ बाउल ऑफ फिश। उनको हमने चुप कराया और कहा दैट वी विल ब्रिंग, नाउ दिस टाइम वी विल ब्रिंग अ बाउल ऑफ गोल्ड फिश। वॉट इज़ बाउल ऑफ गोल्ड फिश? हम लोग फ़िश को भी ऐसा पाल सकते हैं ना। यू हैव सीन फिश पॉन्ड्स देखे हैं छोटे छोटे घर पे, सो बाउल्स में भी लोग रखते हैं। सो हमने उन्हें प्रॉमिस किया दैट वी विल ब्रिंग द बाउल ऑफ गोल्ड फिश, बट गोल्ड फिश डोंट टॉक, शी प्रोटेस्टेड। अब उन्हें गुस्सा आया दैट गोल्ड फिश तो बात ही नहीं करती हैं, तो मुझे गोल्ड फिश नहीं चाहिए। वेल नाइदर डिड योर बर्ड, सेड ग्रैंडफादर। बट ग्रैंडफादर ने हंसते हुए कहा तुम्हारा तोता भी बात नहीं करता था, योर पैरट वॉज ऑल्सो नॉट टॉकिंग, सो वी विल गेट यू अ ग्रामोफोन, you can listen to Clara Clark all day. That they sing, she sings like a nightingale. दादू ने मजाक बनाते हुए क्या कहा? That you don't want goldfish, okay we will bring a gramophone. वो सारा दिन आप उसमें क्या सुन सकते हो? You can listen to Clara Clark. What is Clara Clark? Yes, it's a character created by Walt Disney. So you can listen to the whole day. I thought we would never see the parrot again, but it probably missed its green chilies, because a few days later I found the bird sitting on the veranda railing looking expectantly at me when its head cocked to one side. Now what that I thought, हमने सोचा अब हम उस बर्ड को, उस पैरट को कभी नहीं देख पाएंगे। बट क्या हुआ? प्रोबेबली क्या हुआ? प्रोबेबली अचानक से ये देखा उन्होंने कि वो अपनी ग्रीन चिलीज वहाँ भूल गया था। कुछ दिन के बाद व्हाट हैपेंड, मैंने कुछ दिन के बाद देखा वरेंडा की जो रेलिंग्स होती है वहाँ पर वो बैठा हुआ था। एंड एक्सपेक्टेंटली, व्हाट इज़ एक्सपेक्टेंटली? एक्सपेक्टेंटली मीन्स कुछ उम्मीद के साथ वो हमें देख रहा था, एक तरफ सिर झुकाकर। एंड देन व्हाट हैपेंड, अनसेल्फिशली आई गेव द पैरट हाफ ऑफ माई मैंगो। वो बड़ी उम्मीद से मेरी तरफ देख रहा था, बिकॉज आई वॉज सिटिंग एंड ईटिंग द मैंगो। तो नरेटर ने क्या किया? अपना हाफ मैंगो उसे खाने के लिए दे दिया। एंड वाइल यू नो द बर्ड वॉज enjoying मैंगो, व्हाट हैपेंड, जब वो मैंगो खा रहा था, आंट रूबी केम आउट फ्रॉम द रूम एंड विद अ क्राई ऑफ सरप्राइज, चिल्लाते हुए क्या कहा? लोग ये मेरा पैरट है, वो वापस आ गया है, उसे मेरी याद आ रही थी, ही मस्ट हैव मिस्ड मी, ओ आई लव माई पैरट सो मच। ऐसी ऐसी बातें करने लग गई। कौन? यस, आंट रूबी। With a loud squawk, the parrot flew out of her reach and, perching on the nearest rose bush, glared at her and shrieked in my aunt's familiar tone. Now what happened? With a loud squawk. What is squawk? अब जो बहुत गुस्से वाली आवाज़ होती है ना, harsh, rough आवाज़, उसने वो आवाज़ निकाली पैरट ने। And just ran away. Ran away means flew away from there. वो तोते को पकड़ने आने ही वाली थी आंट. So what the parrot do? येस, इट जस्ट फ्लू अवे एंड वेयर इट सिट, दूर एक रोज का एक बुश था, वहाँ पे एक रोज का बुश लगा हुआ था साइड में, उस पर जाकर बैठ गया। एंड स्टार्टेड ग्लैरिंग एट हर, बड़ा बड़ी आँख करके उसे देखने लगा। एंड श्रीक्ड, चिल्लाते हुए बहुत स्क्रीक आवाज़ में कहा, सेम टोन में जैसे आंट का टोन था पहले जब वो गुस्से में उससे बोलती थी, यू आर नो ब्यूटी, यू कान टॉक, कान सिंग, कान डांस। Aunt Ruby went red. Yes, went ruby red and dashed indoors. Ruby red means आपने देखी है ruby, that color is red. So उसको बहुत गुस्सा आया, बिल्कुल लाल पीली हो गई थी गुस्से में, and just ran inside the room. But that wasn't the end of the affair. यहाँ पर end नहीं थी story. Now what happened? The parrot became a frequent visitor to the garden and veranda. वो एक फ्रीक्वेंट मीन्स अब वो अक्सर आने लगा उनके वरांडा में, उनके गार्डन में। एंड जैसे ही वो आंट रूबी को देखता था पैरट, व्हाट ही यूज्ड टू स्टार्ट सेइंग, यू आर नो ब्यूटी, यू आर नो ब्यूटी, यू कांट टॉक, यू कांट सिंग,
can't dance. And the parrot had learned to talk after all. So funny. जब भी वो उनके वरांडा में अक्सर आना शुरू कर दिया और जब भी वहाँ आता और जैसे ही वो आंट रूबी को दिखता, as soon as it saw Aunt Ruby, what it said? You are no beauty, you are no beauty. You can't talk, can't sing, can't dance. And finally, the parrot had learned to talk. How funny it was. Hope you have enjoyed the funny story, interesting story of this parrot who finally started talking at the end. So, girls, take care of yourself. Bye bye, and do watch the video again and again to read this interesting story. Bye bye. Take care.